नमस्कार, राम राम, जय हिंद। मेरा नाम विजय कुमार है। मैं पेशे से वैद्य हूँ। आर्युवान वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड श्री गंगानगर की तरफ से एलर्जी गो नाम का ये प्रोडक्ट बहुत ही बेहतर है। इसमें नीम, कुटकी, करंज, मंजीठ, हल्दी इत्यादि शुद्ध जड़ी बूटियों का मिश्रण डाला गया है, जिससे कि आने वाले मौसम में सर्दी से होने वाले रोग, जुकाम, खांसी, बलगम, सिर दर्द, छाती में कफ जमना, धुएं से, मिट्टी से एलर्जी, छोटे छोटे छींके आना इत्यादि रोगों का सफलतम उपचार किया जा सकता है, जिसकी एक एक गोली सुबह शाम हल्के गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के आधे घंटे बाद लेने से हर प्रकार के सर्दी के रोग जो है वो चले जाएंगे। ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए हमारे नंबर 96 802 38 321 पे संपर्क करें। धन्यवाद।